हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अज गनिका की थोड़ी तबीयत खराब लग रही है तो इनू मैं दिखाने चलिया सरहंद। सरहंद आप दिखाने जा रहे हैं दिल्ली हॉस्पिटल। बहुत वधिया डॉक्टर बैठते हैं उत्थे अपने, तो उन्होंने आप दिखाने चले उत्थे। इनू शुरू तो फर्क उत्थे ही पैंदा तो आप उत्थे दिखाने चले। लो जी, असी पहुँच गए दिल्ली चिल्ड्रन हॉस्पिटल सरहंद दे विच आपां पहुँच गए तो गुन्नू नूं दिखाने वास्ते। चलो हुण आपां अंदर चलते हैं। चलिए आशू, तो रोटी नहीं खत्म होंगी जिथे जाओ, है ना। चलो दरजा खोल दो। रिसैप्शन अदर है, जब आप एंटर करते हैं, ठीक है जी। तो डॉक्टर साहब मिलते हैं अदर, अंदर मिलते हैं डॉक्टर साहब। शाम को होर मिलते 8 साढ़े 8 बजे तो बाद, ठीक है जी। जो किसी ने फ्रैश वगैरह होना है तो अदर बने हुए, अंदर जाके वार्ड भी बने हुए बच्चों का। डॉक्टर साहब अदर बैठते हैं। खटखट सुनती है ना। हाँ जी। मत दे वजह छाती का ठीक है। ठीक। जैसे खांसी की होगी, किधर करती होगी गले तो गले ची नो प्रॉब्लम आ रही है। अरे वेट। बट आनी ने ना रसोई खांदी है और मैं पानी ठंडा पिलाता। ये भी शायद नो ये प्रॉब्लम है, ये रसोई के साथ गले करके बुखार तो नहीं सी करे। नो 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 नहीं, फीवर वगैरह कोई नहीं होया जी। थैंक नोने आपने दिखाता डॉक्टर साहब ने। डॉक्टर साहब कहते कोई टेंशन वाली गल नहीं हैगी, थोड़ा मौसम करके हुआ है है ना नोने। तो हूँ आपने मैडिसिन वगैरह लैन लगे, अंदर मैडिसिन वगैरह मिल जानी है। मुंडा गया लैन वास्ते, तो मैडिसिन वगैरह इधर मिलती है, रात को बंद होंगे। तो जो इधर रिसैप्शन पर मुंडे बैठे ने वो इधर साइड तो लैके दे देंगे दवाई, इधर से लै दे देंगे। लो जी आ गए। ओ गुन्नू तो साढ़े कोल है।